କ'ଣ ଓକେ ଜବରଦସ୍ତ ତମେ ବ୍ରେକ୍ ନେଇଯାଇଥିଲ, ମୁଁ ଦେଇନଥିଲି, ଇଣ୍ଟେନ୍ସନାଲି ଲାଇନ୍ କଟିଯାଇଥିଲା। ଶୁଣ ଏବେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କର। ଯଦି ବି ରନିଂ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ ଏମ୍ପ୍ଲୟି ଦେଉଛି, ଆଉ କ'ଣ ଥିଲା ସିସି 1.6 ହେଲେ, ଆଉ ସିସି ଗ୍ରେଟର ଦେନ୍ 1.6 ହେଲେ, ତା ସହିତ ଡ୍ରାଇଭର ପାଇଁ କେତେ ଆଡ଼୍ କରିବ 900 ଟଙ୍କା ପର୍ ମନ୍ଥ। କିନ୍ତୁ ଏତିକି ମନେ ରଖ, ଆମାଉଣ୍ଟ ରିକଭର୍ଡ ଫ୍ରମ୍ ଏମ୍ପ୍ଲୟି କ'ଣ ନଟ୍ ଡିଡକ୍ଟେବୁଲ, ନଟ୍ ଡିଡକ୍ଟେବୁଲ। ଓକେ, ଇଏ ଥିଲା କାର୍ଟା ଓନ୍ଡ କିମ୍ବା ହାୟର୍ଡ ବାଏ ଏମ୍ପ୍ଲୟର। କାର୍ଟା ଓନ୍ଡ ଆଉ ହାୟର୍ଡ ବାଏ କ'ଣ ଏମ୍ପ୍ଲୟର। ଓକେ, ଏବେ ଦେଖିବା ଆଉ କ'ଣ କେସ୍ ହେବ। ଓନ୍ଡ ବାଏ ଏମ୍ପ୍ଲୟି ଆଣ୍ଡ ୟୁଜ୍, ବଟ୍ ରନିଂ ଆଣ୍ଡ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ ଇନକର୍ଡ ବାଏ। ଶୁଣ କହିଲ, ଓନ୍ଡ ବାଏ ଏମ୍ପ୍ଲୟି, ଓନ୍ଡ ବାଏ ଏମ୍ପ୍ଲୟି, ରନିଂ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କଷ୍ଟ ଇନକର୍ ବାଇ ଏମ୍ପ୍ଲୟି, ପୁଣି ଏମ୍ପ୍ଲୟି ତା ଦେହରେ ବେନିଫିଟ୍ କ'ଣ ପାଇଲା? ଆରେ ଭାଇ, ଓନ୍ଡ ବାଇ ଏମ୍ପ୍ଲୟି, ରନିଂ ଆଣ୍ଡ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କଷ୍ଟ କ'ଣ ଇନକର୍ ବାଇ ଏମ୍ପ୍ଲୟି। ମୁଁ ଯାହା କହୁଛି, ରନିଂ ଆଣ୍ଡ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କଷ୍ଟ ଇନକର୍ ବାଏ ଏମ୍ପ୍ଲୟି, ତାହେଲେ ଏମ୍ପ୍ଲୟି କିଛି ବେନିଫିଟ୍ ପାଇଲା କି? ମାନେ ମୁଁ ନିଜେ କାର୍ରେ କିଣିଲି, ନିଜେ ତେଲ ପକେଇକିରି ବୁଲିଲି, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ପାଇଲା, ତୁ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ପାଖରୁ ସାଲାରୀ ପାଇଲୁ, ଦେ ଟ୍ୟାକ୍ସ ଦେବି। ତେଣୁ ସେ ଜାଗାରେ ଇଏ ଟ୍ୟାକ୍ସେବୁଲ ନୁହଁ। ବଟ୍ କେତେବେଳେ ମୁଁ ବେନିଫିଟ୍ ପାଇଲି? ଓନ୍ଡ ବାଇ ଏମ୍ପ୍ଲୟି, ରନିଂ ଆଣ୍ଡ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କଷ୍ଟ ପେଡ୍ ବାଏ ଏମ୍ପ୍ଲୟି, ସେତିକିବେଳେ ମୁଁ କିଛି ବେନିଫିଟ୍ ପାଇଲି। ଏବେ ଦେଖ, ଓନ୍ଡ ବାଇ ଏମ୍ପ୍ଲୟି ଆଉ ୟୁଜ୍ କରୁଛି କିଏ ଏମ୍ପ୍ଲୟି, ବଟ୍ ରନିଂ ଆଣ୍ଡ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କଷ୍ଟ ଇନକର୍ ବାଏ ଏମ୍ପ୍ଲୟର। ଏବେ ଦେଖିବ, ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭଲି ଫର୍ ଅଫିସିଆଲ ପର୍ପଜ, ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭଲି ଫର୍ କ'ଣ ଅଫିସିଆଲ ପର୍ପଜ। ଭାଇ, ତା ଅଫିସରେ ମୁଁ ଗାଡ଼ି ୟୁଜ୍ କରୁଛି, ମୋ ନିଜର ଗାଡ଼ି ସତ, ବଟ୍ ମୁଁ ୟୁଜ୍ କରୁଛି କ'ଣ କେଉଁଠି ଅଫିସ ପାଇଁ, ଖର୍ଚ୍ଚ ଦେଉଛି କିଏ ଏମ୍ପ୍ଲୟର, ମୁଁ କିଛି ବେନିଫିଟ୍ ପାଇଲି? ତେଣୁକରି ନଥିଙ୍ଗ ଇଜ୍ ଟ୍ୟାକ୍ସେବୁଲ, ନିଲ୍ ଟ୍ୟାକ୍ସେବୁଲ ହେଲି କ'ଣ ନିଲ୍। ଏବେ କୁହ, ପାର୍ଟଲି ଅଫିସିଆଲ, ପାର୍ଟଲି ପର୍ସନାଲ, ଖର୍ଚ୍ଚ କିଏ ଦେଉଛି? ଖର୍ଚ୍ଚ ଦେଉଛି କିଏ ରନିଂ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ? ଅଲୱେଜ୍ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ହିଁ ଦେଉଛି। ଓକେ, ଟୋଟାଲ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର, ଟୋଟାଲ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର ଫର୍ ଅଫିସ ଆଣ୍ଡ ପର୍ସନାଲ ୟୁଜ୍, ତାମାନେ ଶୁଣ, ଟୋଟାଲ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର ଫର୍ କ'ଣ ଅଫିସ ଆଣ୍ଡ, ତାମାନେ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ଯେତିକି ଖର୍ଚ୍ଚ କରିଥିବ, ଏମ୍ପ୍ଲୟର ଯେତିକି, ଏମ୍ପ୍ଲୟର ଯେତିକି ଖର୍ଚ୍ଚ କରିଥିବ, ଆରେ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ଯେତିକି ଖର୍ଚ୍ଚ କରିଛି, ଇଏ କେଉଁ ପାଇଁ ଖର୍ଚ୍ଚ? ଅଫିସ ପାଇଁ, ତା ସହିତ ପର୍ସନାଲ ପାଇଁ। ତେଣୁକରି ଟୋଟାଲ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର ଫର୍ ଅଫିସ ଆଉ ପର୍ସନାଲରୁ ତମେ ମାଇନସ୍ କରିଦେବ। ଏମ୍ପ୍ଲୟର ଯେତିକି ଖର୍ଚ୍ଚ କରିଛି, ସେ କେଉଁ ଖର୍ଚ୍ଚ? ଅଫିସ ପାଇଁ ପ୍ଲସ୍ କ'ଣ ପର୍ସନାଲ ଖର୍ଚ୍ଚ, ସେଇଥିରୁ ମାଇନସ୍ କରିଦେବ। କେତେ? 1800 ନହେଲେ 2400, 1800 ନହେଲେ କେତେ 2400। କହିବ ସାର, 1800 କେତେବେଳେ 1.6, 2400 କେତେବେଳେ 1.6ରୁ ଅଧିକା, ତା ସହିତ ପୁଣି 900 ମାଇନସ୍ କରିବ କେତେବେଳେ, ଯଦି ସପୋଜ୍ ଏମ୍ପ୍ଲୟର 100,000 ଖର୍ଚ୍ଚ କରିଦେଲା, କେତେ ଖର୍ଚ୍ଚ କଲା 100,000, ତାଠୁ ତମେ ମାଇନସ୍ କରିଦେବ 1800 ନହେଲେ 2400, ତା ସହିତ କ'ଣ ମାଇନସ୍ କରିବ 900, ଯଦି ପୁଣି କ'ଣ ଦେଇଯାଇଛି ଡ୍ରାଇଭର, କ'ଣ ଦେଇଯାଇଛି ଡ୍ରାଇଭର। ହାଉଏଭର, ଇଫ୍ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର ଫର୍ ଅଫିସିଆଲ ପର୍ପଜ୍ ମୋର ଦେନ୍ ଦ ଲିମିଟ୍, ଦେନ୍ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର କ୍ୟାନ୍ ବି ଡିଡକ୍ଟେଡ୍ ବାଏ ମେଣ୍ଟେନିଂ ସ୍ପେସିଫାଏଡ୍ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ। ଏବେ ବୁଝ, ଆକ୍ଚୁଆଲ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚରର ଗୋଟେ କ'ଣ ଅଛି, ଲିମିଟ୍ ବି ଅଛି। ଯଦି ସେ ଲିମିଟ୍ରୁ ତମେ କ'ଣ କରୁଛ, ଏକ୍ସିଡ୍ କରୁଛ, ତାହେଲେ ତମକୁ ସେ ଲିମିଟ୍ଟାରୁ ତମେ ମାଇନସ୍ କରିବ, ଲିମିଟ୍ରୁ ତମେ ମାଇନସ୍ କରିବ, ନହେଲେ ଆକ୍ଚୁଆଲରୁ ମାଇନସ୍ କରିବ। ଯଦି ତମେ କ'ଣ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରୁଛ, ସ୍ପେସିଫାଏଡ୍, ସପୋଜ୍ ମୁଁ କହିଲି ଲିମିଟ୍ 50,000, ଲିମିଟ୍ କେତେ 50,000, ତମର ଆକ୍ଚୁଆଲ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର ଯଦି 40,000, ତମେ 40,000ରୁ ମାଇନସ୍ କରିବ, 40,000ରୁ ମାଇନସ୍ କରିବ। ଓକେ, ତମର ଆକ୍ଚୁଆଲ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର ସପୋଜ 60,000, ତାହେଲେ ତମେ 50,000ରୁ ମାଇନସ୍ କରିବ, ଲିମିଟ୍ କେତେ ଥିଲା 50,000। କିନ୍ତୁ ଯଦି ସ୍ପେସିଫାଏଡ୍ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରୁଛ, ତାହେଲେ 60,000ରୁ ମାଇନସ୍ କରିପାରିବ।
ବଟ୍ ତୁମେ ଇଏ ପଏଣ୍ଟକୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଇଗ୍ନୋର କର, ଖାଲି ମୋତେ ଏତିକି କୁହ ଟୋଟାଲ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚରରୁ ଆମେ ମାଇନସ୍ କରିଦେବା 1800 ନହେଲେ 2400, ତା ସହିତ ପୁଣି ମାଇନସ୍ କରିବା କ'ଣ 900 ଡ୍ରାଇଭର ପାଇଁ, ଯାହା ହେଲା ସିଏ ହେଉଛି ଭାଲ୍ୟୁ ଅଫ୍ କରିକି ଯାଇଛି, ଯାହା ହେଲା ସିଏ ଭାଲ୍ୟୁ ଅଫ୍ କ'ଣ କରିକି ଯାଇଛି। ଏବେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଲା ଫୁଲି ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ୟୁଜ୍ କରୁଛି, ଫୁଲି ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ୟୁଜ୍ କରୁଛି, ପୁରା ଆକ୍ଚୁଆଲ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର ହିଁ ଟ୍ୟାକ୍ସେବୁଲ ଭାଲ୍ୟୁ, ଆଦୌ କୌଣସି ମାଇନସ୍ ହେବାର ଚାନ୍ସ ନାହିଁ। ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଆମ ପାଇଁ କ'ଣ ଜାଣିଛ, ପର୍କୁଜାଇଟ, ପର୍କୁଜାଇଟ ସରିଗଲେ ଆମର ସରିଯିବ, ଅଲରେଡ଼ି ଆମର ସାଲାରୀ ଶେଷ ନିଶ୍ୱାସ ନେବାକୁ ଯାଉଛି, ସରିଗଲା ପରେ ଆମେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ସଲ୍ୟୁସନ୍ କରିବା, ଆଦର ବହୁତ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ସଲ୍ୟୁସନ୍ ବି ଅଛି। ଶୁଣ ଫଟାଫଟ ମୋତେ କୁହ, ମୋଟର କାର୍ର ରିଭାଇଜ କର, ଫାଷ୍ଟ କୁହ ହାଉ ଏ ମୋଟର କାର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ, କ'ଣ ଭ୍ରୁଙ୍ଗ ଭ୍ରୁଙ୍ଗ, ଆରେ ମୋଟର କାର୍ କେମିତି ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେବ, ଭାଲ୍ୟୁଏସନ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ମୁଁ କହୁଛି, ହାଉ ଏ ମୋଟର କାର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ, ତମେ କହିବନି କି ସେ ଥ୍ରୀ ଡେଟ୍ ଭଳିଆ ଭ୍ରୁଙ୍ଗ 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 ଭ୍ରୁଙ୍ଗ। ଶୁଣ ଦୋଷ ତମର ନୁହଁ, ଦୋଷ କାହାର, ମୋର, ମୁଁ ଲିଙ୍କ କରେଇଦେବି ଆଡ଼େ ବୁଝ। ମୋଟର କାର୍ ଭାଲ୍ୟୁଏସନ୍ କେମିତି ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେବ, ପ୍ରଥମତଃ ଏମିତି ଦେଖିବ କାର୍ର ଓନର ଏମ୍ପ୍ଲୟର, ନହେଲେ କାର୍ ଏମ୍ପ୍ଲୟକୁ, ଏମ୍ପ୍ଲୟର କାର୍କୁ ହାୟରରେ ଆଣିଛି, ଓକେ, ବଟ୍ ୟୁଜ୍ କରୁଛି କିଏ, ଏମ୍ପ୍ଲୟି, ଫୁଲି ପର୍ସନାଲ ୟୁଜ୍ ନାହିଁ, ଫୁଲି ଅଫିସିଆଲ ୟୁଜ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ନାହିଁ, ଭ୍ୟାଲୁ ନାହିଁ, ଫୁଲି ନାହିଁ ପାର୍ଟ, ଫୁଲି ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ୟୁଜ୍, ଫୁଲି କ'ଣ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ୟୁଜ୍, ରନିଙ୍ଗ ଆଣ୍ଡ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କଷ୍ଟ ଆକ୍ଚୁଆଲ, ରନିଙ୍ଗ ଆଣ୍ଡ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କଷ୍ଟ କ'ଣ ଆକ୍ଚୁଆଲ, ତା ସହିତ ଚୌଫର ଆକ୍ଚୁଆଲ, ତା ସହିତ ଯଦି ନିଜର 10% ଅଫ୍ କଷ୍ଟ ଯଦି ଭଡ଼ାରେ ଆଣିଛି ତାହେଲେ ହାୟର ଚାର୍ଜେସ୍, ସେଥିରୁ ମାଇନସ୍ କରିଦେବ ଆମାଉଣ୍ଟ ରିକଭର୍ଡ ଫ୍ରମ୍ ଏମ୍ପ୍ଲୟି, ଓକେ। ଯଦି ପାର୍ଟଲି ଅଫିସିଆଲ, ପାର୍ଟଲି କ'ଣ ପର୍ସନାଲ, ତମେ ଦେଖ ଅଫିସିଆଲ ଖର୍ଚ୍ଚ ତ ଟ୍ୟାକ୍ସେବୁଲ ହେବନି, କେଉଁଟା ଟ୍ୟାକ୍ସେବୁଲ ହେବ, ପର୍ସନାଲ ଖର୍ଚ୍ଚ, ତ ପର୍ସନାଲ ପାଇଁ ସେ କ'ଣ କଲା, ପର୍ସନାଲ ପାଇଁ ସେ କ'ଣ କଲା ନା ପର୍ସନାଲ ପାଇଁ ଏ କଲା, ଦେଖିଲା ରନିଙ୍ଗ ଆଉ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ ଯଦି କ'ଣ ଅଛି, ରନିଙ୍ଗ ଆଉ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କଷ୍ଟ ଦେଉଛି କିଏ, ଏମ୍ପ୍ଲୟର, କିଏ ଦେଉଛି ଏମ୍ପ୍ଲୟର, ତ 1.6 ହେଲେ କେତେ 1800, 1.6 ଅଧିକା ହେଲେ 2400, ଯଦି ରନିଙ୍ଗ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କଷ୍ଟ ଦେଉଛି କିଏ ଏମ୍ପ୍ଲୟି, ତାହେଲେ 1.6 କେତେ 600, 1.6 ଅଧିକା ହେଲେ 900, ତା ସହିତ 900 ଟଙ୍କା ଲେଖା ପର୍ ମନ୍ଥ ଯୋଡ଼ିବ କାହା ପାଇଁ, ଡ୍ରାଇଭର, କିନ୍ତୁ ଏତିକି ମନେ ରଖ ଆମାଉଣ୍ଟ ରିକଭର୍ଡ ଫ୍ରମ୍ ଏମ୍ପ୍ଲୟି ନଟ୍ ଡିଡକ୍ଟେବୁଲ, ଏଠି ଆମାଉଣ୍ଟ ରିକଭର୍ଡ ଫ୍ରମ୍ ଏମ୍ପ୍ଲୟି, ଏଠି ବା ଆମାଉଣ୍ଟ ରିକଭର୍ଡ ଫ୍ରମ୍ ଏମ୍ପ୍ଲୟି, ଆରେ ପ୍ରାଇଭେଟ ପ୍ରପୋଜ ପାଇଁ ଓନ୍ଲି ଡିଡକ୍ଟେବୁଲ, ପ୍ରାଇଭେଟ ଅଫିସିଆଲ ପାଇଁ ଆମାଉଣ୍ଟ ରିକଭର୍ଡ ଫ୍ରମ୍ ଏମ୍ପ୍ଲୟି ନଟ୍ ଡିଡକ୍ଟେବୁଲ, ଓକେ। ତାପରେ ଦେଖିବ କାର୍ଟା ଓନ୍ଡ ବାଏ ଏମ୍ପ୍ଲୟି, ବଟ୍ ରନିଙ୍ଗ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ ଖର୍ଚ୍ଚ ଦେଉଛି କିଏ, ଏମ୍ପ୍ଲୟର, ପ୍ରାଇ ଫୁଲି ଅଫିସ ୟୁଜ୍ ନଟ୍ ଟ୍ୟାକ୍ସେବୁଲ, ପାର୍ଟଲି ଅଫିସ ୟୁଜ୍ ଆଉ ପାର୍ଟଲି ପର୍ସନାଲ ୟୁଜ୍, ତ ଟୋଟାଲ ଖର୍ଚ୍ଚରୁ ମାଇନସ୍ କରିଦେବ 1800 ନହେଲେ 2400, ତା ସହିତ ପୁଣି ମାଇନସ୍ କରିବ 900, ଲିମିଟ ବାହାରେ ଯଦି ତମର ଯାଉଛି ତାହେଲେ କ'ଣ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିବ, ସ୍ପେସିଫାଏଡ଼ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ, ଫୁଲି ପ୍ରାଇଭେଟ ୟୁଜ୍ ହେଲେ ଯାହା ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଇଛି ସବୁ କ'ଣ ଭାଲ୍ୟୁ, କହିବ ସାର୍ ସେ ସ୍ପେସିଫାଏଡ଼ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ କ'ଣ, କହିଲା ସ୍ପେସିଫାଏଡ଼ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ମାନେ ଏଇଆ, ଦ ଏମ୍ପ୍ଲୟି ହାଜ୍ ମେଣ୍ଟେନ୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ ଡିଟେଲ୍ସ ଅଫ୍ ଜର୍ନି ଅଣ୍ଡରଟେକନ୍ ଫର୍ ଅଫିସିଆଲ ପର୍ପଜ୍, ହୁଇଚ୍ ମେ ଇନକ୍ଲୁଡ୍ ଡେଟ୍ ଅଫ୍ ଜର୍ନି, ଡେଷ୍ଟିନେସନ୍, ମାଇଲେଜ୍, ଆମାଉଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର ଇନକଡ଼ ଦେୟାର ଅନ୍, ଦ ଏମ୍ପ୍ଲୟି କ୍ୟାନ୍ ଗିଭ୍ ଏ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଏକ୍ସେଟ୍ରା। ଛାଡ଼, ତମେ ଏଇଟା ରେଜିଷ୍ଟର ମେଣ୍ଟେନ୍ କର, ତମେ ରେଜିଷ୍ଟର ଲେଖ ଘରୁ ବାହାରିଲା ବେଳକୁ କେତେ କିଲୋମିଟର ହେଇଥିଲା, ଅଫିସରେ ପହଞ୍ଚିଲା ବେଳକୁ କେତେ କିଲୋମିଟର ହେଲା, ତା ସହିତ କେଉଁ ଜାଗାରେ ବାହାରିଲ, କେଉଁ ଜାଗାରେ ପହଞ୍ଚିଲ, କେତେ ଟଙ୍କାର ତେଲ ପକେଇଲେ, ଏକ୍ସେଟ୍ରା, ଏଇସବୁ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ, ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଅଲ୍ ଏବାଉଟ୍ ସ୍ପେସିଫାଇଡ଼ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ, ଓକେ। ଯଦି ଏସବୁ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ନାହିଁ ତାହେଲେ ତୁମକୁ ଲିମିଟ୍ ବାହାରେ ମିଳିବନି, ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଯଦି ଅଛି ଲିମିଟ୍ ବାହାରେ ରୁ ମାଇନସ୍ ହେବ କ'ଣ 1800 ନହେଲେ 2400। କହିଲା ଏମ୍ପ୍ଲୟି ହାଜ୍ ଏ ବିନ୍ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ ୱିଥ୍ ମୋର ଦେନ୍ ୱାନ୍ କାର୍ ହୁଇଚ୍ ଆର୍ ନଟ୍ ୟୁଜ୍ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ୍ଲି ଫର୍ ଅଫିସିଆଲ ପର୍ପଜ୍। ଶୁଣ ଏମ୍ପ୍ଲୟିକୁ କେତେଟା କାର୍ ଦିଆଯାଇଛି,
आर एम्प्लॉय को केतड़ कार दे जाय छे मोर देन वन कार व्हिच आर नॉट यूज्ड एक्सक्लूसिवली फॉर ऑफिशियल पर्पस देन वैल्यू ऑफ वन कार शैल बी 1800 रो 2400 प्लस कोन 900 पर मंथ फॉर ड्राइवर एज द केस मे बी वैल्यू ऑफ अदर कार शैल बी एज इफ दे आर नॉट यूज्ड एक्सक्लूसिवली फॉर पर्सनल पर्पस ता माने गोटे कार को तुम से चार्ट हिसाब से जीव ओके बाकी सब कार को धरी नियो दे आर यूज एक्सक्लूसिवली फॉर कौन पर्सन ता माने डिपार्टमेंट कह कथा ऑफिस पे गोटे लोक को गोटे कार देले सॉरी ऑफिस पे गोटे लोक को अरे गोटे लोक कौन एका बेले दीटा कार रे जाई परिवो हां केमी जीव मते पहिला कबे सारे एपोट कार डोरे त डाण गुड को बांधदबा सेपोट कार डोरे त बा गुड बांधदबा कार उ गया तू गोटे पटे गला गोटे कार अलगा पटे जा ए हबो ताले मुनि बबुजो याडे बुजो गोटे एम्प्लॉय को मोर देन वन कार दे जाय छि याडे बुजो गोटे एम्प्लॉय को मोर देन वन कार दे जाय छि गोटे कार को तुम एक्चुअली देखो से कोन करू छि ऑफिस पे ना प्राइवेट पे बाकी सब कार को धरी नियो से पर्सनली ता घर लोग पे दिया जाय छि ता माने बाकी सब कार से ऑफिस पे यूज करले भी याडे बुझ बाकी सब कार से ऑफिस पे यूज कर ले भी बट हमें धरी नवा कार यूज होची कोन फुल्ली पणवा पर्सन तेणु करी गोटे कार जदि देछ भलो कथा एक जदि अधिका कार दे गला ताले अदर कार को धरी निया जीव कोन ए सब यूज होची फुल्ली पर्सनल पर्पस बस मंथ डिनोट्स कंप्लीटेड मंथ जो 1800 पर मंथ थिला नाले 2400 पर मंथ थिला ता माने मंथ माने कोन कंप्लीटेड मंथ एंड पार्ट ऑफ द मंथ इज लेट आउट ऑफ कोन सॉरी लेफ्ट आउट ऑफ कंसीडरेशन ता माने 6 मास 28 दिन दिया जाय छी 6 मास के दिन 28 दिन ता माने से केते मास 6 मास कारण नंबर ऑफ मंथ कहले कोन नबो कंप्लीटेड मंथ आ पार्ट ऑफ द मंथ इज लेफ्ट आउट ऑफ कोन कंसीडरेशन ता माने इग्नोर करो 6 मास के दिन 28 दिन लास्ट मंथ ता से फेब्रुअरी ही नथिबो फेब्रुअरी ही थिले कंप्लीटेड हे गला कह सर 6 मास 28 दिन माने फेब्रुअरी ही थिले 7 फेब्रुअरी नहि थिले बस्ता चुपचाप फेब्रुअरी नहि थिले 6 मोटर कार फैसिलिटी ऑफ एनी अदर और एनी अदर कन्वेंस फैसिलिटी फॉर कवरिंग द डिस्टेंस बिटवीन द ऑफिस एंड रेसिडेंस इज नॉट टेकन एज कोन नॉट टेकन एज परक्विजिट्स चार्जेबल टू कोन टैक्स एड बुझ सुन एम्प्लॉय को जो कार दिया जाय छी सुन छ एम्प्लॉय को जो कार दिया जाय छी ताको कह जाय छी तू तो घर काम भी करिवो ता सहित घरु ऑफिस की भी आसबू से परक्विजिट थिला किंतु ये जो गला मोटर कार फैसिलिटी और एनी अदर कन्वेंस फैसिलिटी फॉर कवरिंग द डिस्टेंस बिटवीन ऑफिस एंड कौन बा रेसिडेंस यार सुनो मु गोटे कार देनी मो एम्प्लॉय को मु जा कहू मो गप सुनो मु एम्प्लॉय को कार देनी ओके एम्प्लॉय को कही 10टा बेले तोर ऑफिस तो कई सुन कौन हो तुमर जाऊ ना 10टा बेले तुम्हारा ऑफिस थिला मस्त कहीं कि पहले कौन हो ना 10टा बेले ऑफिस में एड बजा एम्प्लॉय रो केते टा बेले ऑफिस 10टा बेले सुनो मु जा कहू जे एम्प्लॉय को मु कहली मु एम्प्लॉय को कहली तू गोटे काम करबो 9:50 रे तो घर आगे छिड़ाई देबो मो कार से बटा आसीबो नले मो बस से पटे आसीबो नले मो ट्रेन से पटे आसीबो नले मो फ्लाइट से पटे आसीबो नले मो ट्रक से पटे आसीबो नले मो सगड़ गाड़ी से पटे आसीबो जहां आसु जासु तू सेइतर उठि पड़े आसु इरे एम्प्लॉय को मु कार देनी एम्प्लॉय को कहली तू तो घर आगे छिड़ा हबो कोन आसीबो आम कंपनी रो बस आसीबो नले कंपनी रो कार आसीबो नले कंपनी रो ट्रक आसीबो जहां आसला तते से नै आसीबो दैट इज मोटर कार फैसिलिटी नले एनी अदर कन्वेंस फैसिलिटी जो थे एम्प्लॉय केवल त घर पाखरु
कौन ऑफिस पर्यंत आसुच आउ कोडे जाई परो नाही भाई ये परक्विजाइट नुह ये कौन नुह परक्विजाइट से नुह आकु वैल्यूएशन करबो नाही आर यू गेटिंग माय पॉइंट यस नो इलस्ट्रेशन 16 तम पे मु होमवर्क रखिबि सब निज पढ़ी बुझ कह सर कौट आरंभ है आरंभ है कह सर कौट सल्यूशन कौट आरंभ है सल्यूशन यू आरंभ है कह सर सल्यूशन सरला कौटी सल्यूशन ये सरला फटाफट इलस्ट्रेशन 16 पढ़ा समस्ते फटाफट इलस्ट्रेशन 16 पढ़ा एक्स हैज बीन प्रोवाइडेड विथ बेनिफिट्स ऑफ ए कार बाय हिज एम्प्लॉयर ए सोल प्रोप्राइटर कंसर्न कंप्यूट द परक्विजाइट वैल्यू ऑफ द कार फॉर द असेसमेंट ईयर 1920 इन द फॉलोइंग सिचुएशन इफ द टैक्सेबल मॉनेटरी एमोलमेंट इज ऑफ एक्स इज केते 1,50,000 सुन द कार इज ओन्ड बाय एक्स बट द रनिंग एंड मेंटेनेंस एक्सपेंसेस अमाउंट इनटू केते 40,000 प्रीवियस ईयर आर मेड बाय एम्प्लॉयर द कार इज यूज फॉर पर्सनल बेनिफिट्स ऑफ एक्स ओनली फॉर ऑफिशियल ड्यूटी 30% पर्सनल बेनिफिट 70% कौन ऑफिशियल यूज तो पॉइंट नंबर आई रहा आंसर बुझ कहला कार ओन्ड बाय किए एक्स एक्स किए एक्स हैज बीन प्रोवाइडेड विथ ए बेनिफिट्स ऑफ कार बाय हिज एम्प्लॉयर तमने एक्स हूँ एम्प्लॉय एक्स किए एम्प्लॉय शुण एम्प्लॉय कौन कर कार ओन्ड बाय एक्स बट रनिंग आउ मेंटेनेंस खर्च केते एक्चुअल रनिंग आउ मेंटेनेंस खर्च केते 40,000 दौचे किए मीट बाय एम्प्लॉयर मीट बाय एम्प्लॉयर कार यूज होउची कोन पे पर्सनल बेनिफिट्स ऑफ एक्स कार यूज होउची कोन ऑफिशियल ड्यूटी 30% पर्सनल 70% ऑफिशियल मते को कार जदि ऑफिशियल पर्पज पे यूज होला ताले कोन हबो सुनो ओन्ड बाय एम्प्लॉय मेंटेनेंस कॉस्ट इनकर्ड बाय एम्प्लॉयर कार यूज फॉर ऑफिशियल यूज कौन नीली टैक्सेबल वैल्यू नीली एटा थला चेक कर ओन्ड बाय एम्प्लॉय रनिंग मेंटेनेंस कॉस्ट इनकर्ड बाय एम्प्लॉयर एक्सक्लूसिवली फॉर ऑफिशियल पर्पज नीली ओके पढ़ दे सॉल्यूशन रो पॉइंट पढ़ पॉइंट नंबर ए कहि फॉर पर्सनल बेनिफिट्स फॉर पर्सनल बेनिफिट फॉर पर्सनल बेनिफिट पर्सनल बेनिफिट हेले एक्चुअल एक्सपेंडिचर वैल्यू आ मन रख न पर्सनल फुल फुल प्राइवेट यूज कौन एक्चुअल एक्सपेंडिचर समझे सल्यूशन आई पॉइंट नंबर ए बी सी तीन टाक पढ़ पॉइंट नंबर सी रे कहे 30% पर्सनल 70% कौन ऑफिशियल समझे पॉइंट नंबर सल्यूशन पॉइंट नंबर आई डबल आई आई ए बी सी पढ़ा
ଶୁଣ ଆଇରେ ଥିଲା କ'ଣ ଫୁଲି ଫୁଲି ପର୍ସନାଲ ୟୁଜ ଚାଳିଶ ହଜାର ଇଜ୍ ଟ୍ୟାକ୍ସେବୁଲ ପର୍କୁଯାଇଛି କାରଣ କ'ଣ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର ଥିଲା ଭାଲ୍ୟୁ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର କ'ଣ ଥିଲା ଭାଲ୍ୟୁ ପଏଣ୍ଟ ନମ୍ବର ବିରେ କ'ଣ ନଟ୍ ଏ ପର୍କୁଯାଇଛି କାରଣ କ'ଣ ଫୁଲି ଅଫିସ ୟୁଜ୍ ଫୁଲି ଅଫିସ ୟୁଜ୍ ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି କି ତୁମେ ପ୍ରୋଭିଜନ ମନେ ରଖିଛ ଓକେ ବଟ୍ ଏତିକି ମନେ ରଖ ସ୍ପେସିଫାଇଡ୍ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ କ'ଣ କରିଥିବ ଯଦି ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିଥିବ ବଟ୍ ପଏଣ୍ଟ ନମ୍ବର ସିରେ ପାର୍ଟଲି ଅଫିସ ପାର୍ଟଲି ପର୍ସନାଲ ତାର ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର କେତେ ଚାଳିଶ ହଜାର ଏକ୍ସପେଣ୍ଡିଚର କେତେ ବା ଚାଳିଶ ହଜାର ରୁମ୍ ମାଇନସ୍ କରିବ ଅଠରଶହ ନହେଲେ ଚବିଶଶହ ତା ସହିତ ପୁଣି କ'ଣ ମାଇନସ୍ କରିବ ନଅଶହ ଟଙ୍କା ନେଖା ଯଦି କ'ଣ ଦେଉଛି ଡ୍ରାଇଭର ଡ୍ରାଇଭର ଦେଇଛି କି ନ ଦେଇଛି କିଛି କହିଛି ତା ମାନେ ଆଚ୍ଛା କାର୍ର ସିସି କେତେ କହିଛି କହିନି କହିବ ସାର୍ ସିସି କେତେ କହିନି ଆମେ କ'ଣ ଧରିବୁ ୱାନ୍ ପଏଣ୍ଟ ସିକ୍ସ ନା ୱାନ୍ ପଏଣ୍ଟ ସିକ୍ସରୁ ଅଧିକା ଆଚ୍ଛା ୱାନ୍ ପଏଣ୍ଟ ସିକ୍ସ ହେଲେ ମାସକୁ କେତେ ମାଇନସ୍ କରିବ ଅଠରଶହ ଇଣ୍ଟୁ ବାର ହେଲେ କେତେ ହେବ ଏକୋଇଶ ହଜାର ଛଅଶହ ୱାନ୍ ପଏଣ୍ଟ ସିକ୍ସରୁ ଅଧିକା ହେଲେ କେତେ ଚବିଶଶହ ଇଣ୍ଟୁ ବାର ଯଦି ୱାନ୍ ପଏଣ୍ଟ ସିକ୍ସ କିମ୍ବା ତାଠାରୁ ଅଧିକା କିଛି ନ କହିଛି ତାମାନେ ୱାନ୍ ପଏଣ୍ଟ ସିକ୍ସ ଧରିବ ତାମାନେ କେତେ ମାଇନସ୍ କରିବ ଅଠରଶହ ପର୍ ମନ୍ଥ ତ ଅଠରଶହ ପର୍ ମନ୍ଥ ହେଲେ କେତେ ଏକୋଇଶ ହଜାର ଛଅଶହ ତ କେତେ ଟଙ୍କା ଭାଲ୍ୟୁ ଅଫ୍ ଟ୍ୟାକ୍ସ ପର୍କୁଯାଇଛି ଅଠର ହଜାର ଓକେ ଡ୍ରାଇଭର ଦେଇନି ଡ୍ରାଇଭର ଦେଇଥିଲେ ନଅଶହ ଟଙ୍କା ଲେଖା ପୁଣି ମାଇନସ୍ କରିଥାନ୍ତ ପଏଣ୍ଟ ନମ୍ବର ଆଇ ଖତମ ପଏଣ୍ଟ ନମ୍ବର ଡବଲ ଆଇ ବୁଝ ଦ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ ଏ କାର୍ ଅପ୍ ୱାନ୍ ପଏଣ୍ଟ ଫାଇଭ ଲିଟର ଇଞ୍ଜିନ୍ କ୍ୟୁବିକ୍ କାପାସିଟି କଷ୍ଟିଂ କେତେ ପାଞ୍ଚ ଲକ୍ଷ ଶୁଣ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ସ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ସ ଏଠି ଆଉ ଓନ୍ଡ ବାଇ ଏମ୍ପ୍ଲୟି ନୁହଁ କିଏ ଦେଇଛି ଏମ୍ପ୍ଲୟର କିଣିଥିଲା କେତେ ଟଙ୍କାରେ ପାଞ୍ଚ ଲକ୍ଷରେ ତା ମାନେ ଅଲ୍ଟୋ ଏଇଟ୍ ହଣ୍ଡ୍ରେଡ଼ ଆଉ ପାଞ୍ଚ ଲକ୍ଷ ପୁଣି ୱାନ୍ ପଏଣ୍ଟ ଫାଇଭ ଲିଟର ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭଲି ଫର୍ ପର୍ସନାଲ ବେନିଫିଟ୍ ଅପ ଏକ୍ସେ ଏକ୍ସପେନ୍ସେସ୍ ଇନକର୍ଡ କେତେ ଫିଫ୍ଟି ଟୁ ଥାଉଜେଣ୍ଡ ତା ମାନେ କୁହ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ଏମ୍ପ୍ଲୟର ଓନ୍ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ଓନ୍ ହଁ କି ନାଇଁ ବା ଖର୍ଚ୍ଚ ବି ବିୟର କରୁଛି କିଏ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ଏମ୍ପ୍ଲୟର ଓନ୍ ଖର୍ଚ୍ଚ ବି ବିୟର କରୁଛି କିଏ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ତା ସହିତ କାର୍ ୟୁଜ୍ ହେଉଛି କ'ଣ ପର୍ସନାଲ ବେନିଫିଟ୍ସ ପର୍ସନାଲ ବେନିଫିଟ୍ସ କହିବ ସାର୍ କେଉଁ ଟେବୁଲ୍ରେ ଆସିବ କେଉଁ ଟେବୁଲ୍ରେ ଆସିବ ଦେଖ ଓନ୍ ବାଇ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ଓନ୍ ବାଇ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ଓକେ ଫୁଲି ନାଇଁ ନାଇଁ ଫୁଲି ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ତ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ବା ହଁ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ୍ ପର୍ସନାଲ ତା ମାନେ ଫୁଲି ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ରନିଂ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଚୌଫର ଆକ୍ଚୁଆଲ ଟେନ୍ ପରସେଣ୍ଟ ନହେଲେ ହାୟର ଚାର୍ଜେସ୍ ଓକେ ତ କୁହ ରନିଂ ଚାର୍ଜେସ୍ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କଷ୍ଟ କେତେ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଆକ୍ଚୁଆଲ କହିଲେ କେତେ ଫିଫ୍ଟି ଟୁ ଡ୍ରାଇଭର କିଛି ଅଛି ନାହିଁ ତା ସହିତ ଟେନ୍ ପରସେଣ୍ଟ ହେବ କଷ୍ଟ କେତେ ପଚାଶ ହଜାର ଫିଫ୍ଟି ଟୁ ପ୍ଲସ୍ ପଚାଶ କେତେ ୱାନ୍ ଲାକ୍ ଟୁ ଥାଉଜେଣ୍ଡ ହେଲା ଟ୍ୟାକ୍ସେବୁଲ ଭାଲ୍ୟୁ ୱାନ୍ ଲାକ୍ ଟୁ ଥାଉଜେଣ୍ଡ ଓକେ ହଁ କି ନାଇଁ ବା ହଁ ସାର୍ ଥାର୍ଡ଼ ପଏଣ୍ଟ କ'ଣ ଥାର୍ଡ଼ ପଏଣ୍ଟ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ସ୍ ଏ କାର୍ ୱାନ୍ ପଏଣ୍ଟ ସିକ୍ସ ଏଲଂ ୱିଥ୍ ଏ ଡ୍ରାଇଭର ପାର୍ଟଲି ଅଫିସିଆଲ ପାର୍ଟଲି ପର୍ସନାଲ ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଉଛି ରନିଂ ପାଇଁ ବତିଶ ହଜାର ଡ୍ରାଇଭର ପାଇଁ ଛତିଶ ହଜାର ଶୁଣ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ସ୍ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ସ୍ ଏଲଙ୍ଗ ୱିଥ୍ ଡ୍ରାଇଭର ଓକେ ପାର୍ଟଲି ଅଫିସିଆଲ ପାର୍ଟଲି ପର୍ସନାଲ ଏକ୍ସପେନ୍ସେସ୍ ଏଇଆ ହେଇଛି ଓକେ କ'ଣ କରିବା କ'ଣ କରିବା ବିଲୋ ୱାନ୍ ପଏଣ୍ଟ ସିକ୍ସ କୁହ ଏବା ଏମ୍ପ୍ଲୟର ଓନ୍ଡ ହଉ ନହେଲେ ହାୟର୍ଡ଼ ହଉ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ ପାର୍ଟଲି ଅଫିସିଆଲ ଏଇଠି ଆସିବ ଏଇଠିକି ଆସିଲେ ଚେକ୍ କରିବ ରନିଂ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କଷ୍ଟ ଏମ୍ପ୍ଲୟର ନହେଲେ ରନିଂ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କଷ୍ଟ ଏମ୍ପ୍ଲୟ କିଏ ଦେଇଛି ରନିଂ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କଷ୍ଟ ଏକ୍ସପେନ୍ସେସ୍ ଏକ୍ସପେନ୍ସ କେତେ ନମ୍ବର
हाँ इनकर्ड बाय द कंपनी कोले एम्प्लॉयर ता माने रनिंग मेंटेनेंस कॉस्ट एम्प्लॉयर रे आसीबो ओके 126 एक्सेट्रा तमे देखो 18 ता आसीबो ना एक्सपेंसेस मेड बाय कौन एम्प्लॉयर 126 ले 1800 126 रो अधिकले 2400 ता से ड्राइवर पे केते तपो केता आबो कार पे केते 1800 इनटू 12 ड्राइवर पे केते 900 इनटू 12 केते होला 32400 ओके ओके आई भी गेला ट्रिपल आई रे चेंज करा एम्प्लॉयर मेंटेन है लॉगबुक लॉगबुक केले स्पेसिफाइड है हां आकु लॉगबुक कोंदी मु जो कोनतली रजिस्टर आकु की बुक कोंदी जदि केबे कंपनी को गलो ऑडिट करिया पई आ ए सब पॉइंट पाइल त कागज मागिबो कोन कब लॉगबुक दे से न जान दियो तुम जो लगा तुम बहिनी दे दो सो इन केस ट्रिपल आई एम्प्लॉयर मेंटेन करछ कोन तमने स्पेसिफाइड डॉक्यूमेंट मेंटेन हो चीन ना हो ची एंड इट एस्टैब्लिश दैट 30% ऑफ अ टोटल कवरेज ऑफ द कार इज फॉर पर्सनल और 70% कौन ऑफिशियल ता माने सुनो एम्प्लॉयर रो कार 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 एम्प्लॉयर रो कार ओके खर्च करछि के एम्प्लॉयर ता सहित एम्प्लॉयर मेंटेन करुचि कोन लॉगबुक कहुचि कि 30% ऑफ टोटल कवरेज पर्सनल 70% कोन ऑफिशियल ड्यूटी काट बुझो एम्प्लॉयर कार यूज होउचि कोन पे ऑफिस हो पर्सनल पे एटा किछि नाही स्पेसिफाइड डॉक्यूमेंट मेंटेन कर न कर भाई इनकम टैक्स एक्ट किछि सुनिबनी कह मु जाननी खर्च एम्प्लॉयर नले खर्च के एम्प्लॉय से घंटे पर्सनल होकरी बाकी अफिश हो घंटे अफिश होकर बाकी पर्सनल हो मो 1824 छड़ा किसी जाने तेणुक एम्प्लॉय क्लेम गला कहला मुझ लॉग बुक मेंटेन करुच्ची आ मु कह ची 30% क्या पर्सनल 70% क्या अफिशियल कैलकुलेशन किसी बदल कारण ये थिला प्रोविजन किसी अच्छे लॉग बुक मेंटेन कर न कर डॉक्यूमेंट मेंटेन कर न कर एक्सेट्रा ये सब नवा तेणुक थार्ड आई आई भी कौन रान ही रेम कैलकुलेटर आज थार्ड आई बुझीपार हाँ सार बुझीपार आई भी गला भि बुझा भि पॉइंट एक्स इज प्रोवाइडेड विथ टू कार हाँ भी छाड़देले द एम्प्लॉयर प्रोवाइड ए कार एभव के 126 ऑफिशियल वर्क आउ एक्स फॉर कम्युनिकेटिंग फ्रॉम इज रेसिडेंस टू ऑफिस एंड कौन बैक एम्प्लॉयर प्रोवाइड्स ए कार प्रोवाइड्स ए कार प्रोवाइड ए कार आउ थे कह प्रोवाइड ए कार एभव 1.6 टू क्या एक्स हुई इज यूज फॉर ऑफिशियल वर्क एंड ऑल्सो यूज बाय एक्स फॉर कम्युनिकेटिंग फ्रॉम इज रेसिडेंस टू ऑफिस एंड बैक कौन हम यहाँ तुमको कहला मोटर कार फैसिलिटी घर पाखर ऑफिस ऑफिस पाखर घर नॉट चार्जेबल टू टैक्स से घर पाखर ऑफिस ऑफिस पाखर घर सहित पुणी कौ कम ऑफिस कम करना तेणुक ऑफिस कम तो कर जो पर्सनालिटी नहीं पर्सनाल नहीं कौन पे घर पाखर ऑफिस पाखर घर को जाए तेणुक भि कौन हम इन दिस केस दैट इज नो परक्विजाइट बिकज कार इज नॉट यूज्ड फॉर पर्सनल बेनिफिट्स ऑफ एक्स कन्वेंस फैसिलिटी फॉर कम्युनिकेटिंग फ्रॉम रेसिडेंस टू ऑफिस एंड बैक इज नॉट कवरिंग एज ए परक्विजाइट हाउएवर स्पेसिफाइड डॉक्यूमेंट तुमको कौन करने पड़ो मेंटेन करने पड़ भि आई बुझ एक्स को दि जाए कतटा कार क
कहला तू घर काम कर ऑफिस काम भी कर द फॉलोइंग इनफॉरमेशन इज अवेलेबल गोटे कार रो कैपेसिटी 1.6 रो अधिका कार नंबर 2 बिलो 1.6 कॉस्ट ऑफ द कार रनिंग एंड मेंटेनेंस सैलरी ऑफ अ ड्राइवर तो जानिछ गोटे कार को धरिबो पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल आ गोटे कार को धरिबो फुल्ली पर्सनल इन दिस केस फॉर वन कार परक्विजिट शैल बी एज इट इज यूज फॉर ऑफिशियल एंड पर्सनल द अदर कार विल बी एक्सक्लूसिवली फॉर कौन पर्सनल तो ओके तेणुक तुम कैलकुलेसन करेंट बुझ द परक्विजिट वैल्यू शैल बी कैलकुलेटेड एज ए अंडर तुमको एजम्पशन ना पड़ो कौटा को पर्सनाल नब कौटा को ऑफिशियल नब जो कि एम्प्लॉय रो फायदा हो एम्प्लॉय रो एम्प्लॉयर नुह तुम कम टैक्स दबा उचित आज मु कार वन इज कौन पर्सनाल एंड ऑफिस यूज कार टू इज एक्सक्लूसिव फॉर एक्स समय तो भलसे देख कार वन को आम धरले कौन पाई अरे कार वन को आम धरले कौन पाई पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनाल कार टू टा को धरले पूरा कौन पर्सनाल तो को कार वन रो सीसी केते थिला 1.6 ये पार्टली ऑफिस आउ पार्टली पर्सनल मतलब को सीसी 1.6 रो अधिका कार वन रो तमे कार वन को धरिछ पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल आ कार वन रो सीसी 1.6 रो अधिका तो केते लेखा जीवो 2400 तो 2400 पर मंथ इनटू 12 ता सहित ड्राइवर भी दे जाइछि ता सहित कोन दे जाइछि ड्राइवर दे जाइछि हां हां सैलरी पर ड्राइवर अछि ता सहित 900 इनटू ड्राइवर पे केते 900 इनटू 12 ये होछि कार वन पे अरे कार वन को धरछ पार्टली ऑफिशियल पार्टली कार वन को धरछ पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल भी पड़ी छला कार टू को धरछ कोन फुल्ली पर्सनल हेले रनिंग खर्च सब एक्चुअली पड़ी आसो ना ये देखुन फुल्ली पर्सनली तो ये खर्च पार्टली ऑफिस पार्टली हेले रनिंग मेंटेनेंस 1.6 बेसिस मन पड़े तो तेणुकर फुल्ली पर्सनल हो गले कौन हो एक्चुअल खर्च तो कार टू को रखी फुल्ली पर्सनल तो कार टू रनिंग मेंटेनेंस कॉस्ट के 48 सैलरी के ड्राइवर 44 सहित कॉस्ट डिप्रिसिएशन पे 10% 10% तो डिप्रिसिएशन पे 10% कार टू कॉस्ट के 4 लाख कार टू कॉस्ट के 4 लाख तो 4 लाख 10% के 30% तो कत 1,32,000 जदि तुम कार वन को पार्टली पर्सनल पार्टली ऑफिशियल कार टू को फुल्ली पर्सनल धरव तुम वैल्यू ऑफ परक्विजिट के 1,32,000 तुम ए कार टू को धरल पार्टली ऑफिस कार टू को पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल कार वन को धर कौन फुल्ली पर्सनल ताले कौन हम कार टू रिशी 1.6 रु कम थिला कार टू रिशी 1.6 रु कम थिला तेणुक 18×12 9×12 के 32,400 बट कार वन एक्चुअल खर्च पलिज कौ खर्च एक्चुअल खर्च कार वन रनिंग मेंटेनेंस 60,800 कार वन सैलरी और ड्राइवर 44,000 कार वन 10% 60,000 कारण तार कॉस्ट के 6 लाख केते ही गला 1,64,800 तेणुक बेटर हम तुम अजम्पशन वन पल कार वन को धरी नि पर्सनाली यूज ऑफिशियली यूज कर कार टू को फुल्ली यूज कर पर्सनल कारण ये तुम कौन आम आसूस दर फर वैल्यू ऑफ परक्विजिट के कह दर फर टोटल वैल्यू ऑफ परक्विजिट कहवा टोटल वैल्यू ऑफ परक्विजिट के 32,400 प्लस कत 1,64,800
800 is equal to 197. In this case, we should treat car 1 to be used to get it. What? Printing mistake अच्छी कौन है जो बोले जी? एक रुक तमें को assumption रे जी बा सुना यार बुझो कार वान को जदि officially में नहीं बा नहीं partly officially partly personal ताले तारे तमें total basis रे देखी पड़ी बनी मोबाइल कर दिली कार वन को पार्टली ऑफिस से पार्टली इरे कार वन को पार्टली ऑफिस से पार्टली पर्सनल ताले तारे वैल्यू कितना होची कार टू को पार्टली ऑफिस से पार्टली पर्सनल ले कितने तो लोग रे कहाँ कुतब मैंने को पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल कार टू को अरे कार वन को मन लेते हो सोचे कार टू को मन लेते हो सोचे तो कोटि कम होची तमें कार टू को मन लो पार्टली ऑफिशियल आमे टोटल बेसिस रे कहि देल भूले गेला तमे कार वाइज नबो तमे कार वान को गोटे कार को मानिबो कोन पार्टली ऑफिशियल आ पार्टली पर्सनल बाकी सब कार कोन फुल्ली पर्सनल तो कार वान को जदि पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल मानिबो ताले 39 सेक्शन रे कार 2 को जदि पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल मानिबो ताले कोन 32400 तो काहे को पार्टली माने भलो हो कार 2 को कार टू को जब तुम पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल मान लो ताले एथुर केते आसीबो 32400 सहित कार वन को तुम माने पे पड़ियो कोन फुल्ली पर्सनल तो कार वन को फुल्ली पर्सनल एटी मना आइ छी तो ए तीनटा जको मिसो हां 1,64,800 तो 1,64,800 हो छी कार वन पे कार टू पे कते 32400 दिटा को मिसिंग होलो 197200 तनो करी इन दिस केस वी शुड ट्रीट कार वन टू बी यूज्ड पार्टली परफॉर्मेंस ऑफ ड्यूटीज एंड पार्टली पर्सनल क्वेश्चन ने चेंज कर छि कि कोन मुंडो कोन छाड़ तुम गोटे काम कले एत सतर्कता आंसर हिसाब से जान मो मुंड खराब कर चले इे बुझ तुम ऑप्शन वन जब जीव तुम के सब अलग अलग तुम क्या कहते मिस मत एटा भूल अछि आ कोटा भूल अछि ए तीनटा ये सब जाक मिसेल 1,600 ये सब जगह मिसेल 1,00,000 मत कह भल किए यहाँ तेणुक ये ऑप्शन कौन अच्छे मुझे से ही कौच तुम ये सब आंसर को देखिए मत डाक मुझे मो क्या मो कार वन को मानी पर्सनल हो सब मोर भूल पटे करदेल शुण आ पूर्व मुझे पांच मिनट भितर रेकर्डिंग आपको इग्नोर कर भर्चुआल वाला एवं मुझे जहाँ कह बुझ तुम गोटे ऑप्शन मान लो कार वन को पर्सनल यूज आउ कौन ऑफिस यूज कार टू को फुल्ली पर्सनल तुम दीटा जाकर खर्च मिसिक आस 1,71,600 कार टू को ऑफिस आउ कौन पर्सनल ये कार टू रे कमी जाऊँ सत कार वन बढ़ी जाऊँच बट दीटा जाक मिसिकी आसो के 1,97,200 मत बेटर किए या कारण आम टैक्सेबल जोटा तेणुक आम ऑप्शन वन भी चूज करवा क्या
पार्टिकर ऑप्शन वन को चूज कर ऑप्शन वन कार वन को मान कौन पार्टली ऑफिस पार्टली कार टू को मान कौन फुल्ली पर्सनल तेणुक उड ट्रीट कार वन पार्टली परफॉर्मेंस फॉर ड्यूटी एंड पार्टली पर्सनल तो आम टोटल टैक्सेबल वैल्यू ऑफ परक्विजिट के 171,600 ये सब जगह मिशन दबो ये सब जगह मिशन दबो आप बढ़ी बने बंद कर।